देखिए दोस्तों, किसी भी इन्वर्टर में ये फ़ैन बहुत काम की चीज़ होती है। अगर ये फ़ैन नहीं चलेगा तो फिर इन्वर्टर में बहुत सारी दिक्कत आती है। इन्वर्टर के अक्सर मॉस्फेट हो जाते हैं, इन्वर्टर अक्सर लो बैटरी ओवरलोड दिखाता है और ये फ़ैन हमेशा नहीं चलता है। इन्वर्टर जब चार्जिंग करता है तब ये फ़ैन चलता है और उसमें एक सेंसर की वजह से ऑन ऑफ होता रहता है। देखिए, हम इसे मेन लाइन से कनेक्ट करेंगे और जब चार्जिंग स्टार्ट होगी तो ये फ़ैन हमारा चल जाएगा और ये ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होता रहता है। रेगुलर नहीं चलता है, कंटिन्यू नहीं चलता है। ये देखिए, ये फ़ैन अभी हमारा चल रहा है। अभी थोड़ी देर में जब इन्वर्टर हमारा थोड़ा ठंडा हो जाएगा, थोड़ा कूल हो जाएगा तो फिर फ़ैन चलना बंद हो जाएगा।